अस्सलामुअलैकुम। राइज इन टाइम हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स में एक और नई मालूमाती वीडियो लेकर आप सबकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। आज की वीडियो में हम बात करेंगे बहुत ही अच्छे टॉपिक के हवाले से जो कि आजकल ट्रेंडिंग में जा रहा है, यानी कि खुश्क खांसी। खुश्क खांसी जिसे देखें हर जगह खांसी ही खांसी नज़र आ रही है। क्यों नज़र आ रही है? इसलिए कि मौसम भी तब्दील हो रहा है, ठंडे पानी का कसरत से इस्तेमाल किया जा रहा है, आइसक्रीम खाई जा रही है, जूस में बर्फ़ डाल के पी जा रही है, तो खांसी तो फिर होगी ना। तो इस खांसी को कैसे जान छुड़ाई जाए? ये खुश्क खांसी जो है फेफड़ों में भी तकलीफ़ कर रही है, सीने में भी दर्द कर रही है और पीछे बैक साइड पे भी दर्द कर रही है। तो इससे छुटकारा हासिल करने के लिए इस वीडियो को पूरा देखें। इसके साथ ही अगर अभी तक आपने हमारा चैनल राइज इन टाइम हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दें ताकि आने वाली वीडियोज़ आपको मिलती रहें नोटिफिकेशन में। खांसी जो है बहुत ही ज़्यादा तकलीफ़दा चीज़ है। इससे आपके गला भी ड्राई रहता है, आपसे लोग भी परेशान होते हैं, आप खुद अपने आप से परेशान होते हैं। मेरी एक सिस्टर हैं, अल्लाह पाक उन्हें सेहत और तंदुरुस्ती अता फ़रमाए। जब उन्हें इस तरह का कुछ मसला होता तो वो मुझे आके कहती थी कि अनम मुझे तो अपनी खांसी से ही परेशानी हो रही है। यानी वो अपनी खांसी से ही तंग आ जाती थी सुन सुन के। तो ऐसे बहुत सारे लोग होंगे जो अपनी खांसी से ही परेशान होते हैं कि क्या हमने अपने आप में शोर मचाया हुआ है। अल्लाह पाक आप तमाम लोगों को सेहतयाबी अता फ़रमाए। मैं दिल से दुआ करती हूँ, सबके लिए दुआ करती हूँ, क्योंकि ये वीडियो मेरी दोस्तें भी देखती हैं, मेरी सब्सक्राइबर भी देखते हैं, रिश्तेदार भी देखते हैं। तो सबको लिए बहुत ज़्यादा दुआ करती हूँ कि अल्लाह पाक सबको सेहतयाबी अता फ़रमाए। आप लोग मेरी वीडियो जो है नॉलेज के लिए देखें, ना कि बीमारी को ठीक करने के लिए। आमीन सुम्मा आमीन। तो अब बात करते हैं कि आपने खुश्क खांसी के लिए क्या लेना है। ये तिब्बे नबवी नुस्खा है, ये बहुत अच्छा है। काली मिर्च का नाम आपने सुना होगा, गोल गोल बिल्कुल हमारे किचन में मौजूद होती है, हर कोई इस्तेमाल करता है। ये काली मिर्च जो है गले के मसाइल के लिए बहुत बेस्ट होती है। रिसेंटली मेरा भी कुछ गला ख़राब था तो मैंने जो है काली मिर्ची का एक नुस्खा बना के खाया था, अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी फ़र्क हुआ मुझे। तो काली मिर्च कहते हैं कि गले के लिए बेहतरीन होती है, गले के हर मसाइल के लिए काली मिर्च का इस्तेमाल बेहतरीन होता है। अब हमने इसमें तिब्बे नबवी शामिल करना है, यानी कि शहद। काली मिर्च को अच्छी तरीके से पाउडर बना लें। अगर आपने 1 चम्मच काली मिर्च लिया है खाने वाला, तो आप खाने वाले 3 चम्मच जो है शहद लेंगे। ये आपने दोनों अच्छे तरीके से मिला लेना, आपका एक माजून सा तैयार हो जाएगा। ये आप बच्चों को भी दे सकते हैं। अगर बच्चों को देना है तो शहद की क्वांटिटी और बढ़ा दें, हो सकता है बच्चों को मिर्चें ना लग जाए ना, फिर घर में शोर हो जाएगा, ये क्या खिला दिया मम्मा ने हमें। तो मिर्चें जो हैं आपने फिर मिर्चों की तादाद कम और शहद की बढ़ा देनी है। अगर आप खुद खा रही हैं या खा रहे हैं, जो भी मेरी इस वीडियो को देख रहे हैं, तो आप लोगों ने फिर शहद की क्वांटिटी और इस तरह ही रखनी है। मिर्चें लगे तो आप भी डाल सकते हैं, कोई इशू नहीं है। ये आपने जो है दिन में 2 से 3 बार जो है खाने के बाद इस्तेमाल करना है और इसके बाद जब आप इसे खा लें तो इसके बाद आपने पानी या फिर कोई भी अज्जा नहीं खानी है, क्योंकि दवा जब गले में लगी रहती है या सीने में हमारे जब चली जाती है तो वो उसका असर जो है रहना बहुत ज़रूरी है। अगर इसके फ़ौरी ऊपर जो है आप पानी या कोई खाने की अज्जा खा लेते हैं तो वो डायरेक्ट दवा वहाँ से हट के मैदे में चली जाती है। लेकिन हमें क्या करना है, अपने गला और सीने का इलाज करना है, तो उसके लिए हमेशा याद रखें कि दवा के बाद फ़ौरी कुछ ना खाएं, स्पेशली खांसी और ज़ुकाम और इसकी दवाइयाँ खाने के बाद। तो खुश्क खांसी जो है, जो कि अंदर से आती, जो कि हमारे सीने को भी तकलीफ़ देती है और जो गला होता है उसे भी खुश्क करती है, तो इंशाल्लाह ताला इस शहद और काली मिर्ची से इंशाल्लाह आपको बहुत फ़ायदा होगा। आप एक साथ भी इसे बना के रख सकते हैं, ख़राब नहीं होगा। फ्रिज के निचले हिस्से में रख दें आप, नीचे वाला जो होता है फ्रीज़र में रख दें आप, ऊपर वाले में ना रखें, बर्फ़ वाले नीचे रखें आप। इसे इस्तेमाल करें, ख़राब भी नहीं होगा आपका, जितने दिन रखना चाहें रख सकते हैं आप। लेकिन कोशिश करें थोड़ा ही बनाइएगा ताकि फ़ौरी ख़त्म होकर ताज़ा और बना लिया जाए। शहद कौन सा लेना है, ये बहुत अच्छा सवाल है जो कि मेरे जहन में आ गया अभी। शहद आपने शीशी वाला ले लेना है, वो बहुत अच्छा होता है जिसमें एक जग बना हुआ होता है। अभी मेरे पास वक्त अवेलेबल नहीं है, मैं खुद खा के मैंने ख़त्म कर दिया। मुझे भी ज़रा फ्लू वगैरह हो जाता है तो मैं खा लेती हूँ। मैं भी ज़रा, कुछ ऐसे लोग हैं जिनमें शामिल हूँ कि मुझे ना डस्ट एलर्जी हो जाती है, तो मैं खुद अल्हम्दुलिल्लाह अपनी रेमेडीज़ यूज़ करती हूँ, घर में अपना इलाज करती हूँ, डॉक्टरों पे हज़ारों रुपए नहीं खर्च करती। यही चीज़ें होती हैं मेरी भी, जो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। एक उस दिन मैं बना के दिखा रही थी, जो कि 1.8 थाउजेंड जो इसके ऊपर माशाल्लाह से व्यूज़ आए हैं। वो वीडियो मैं आपको जो है डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूँगी, आप देखिएगा। उस वीडियो को मैं इतना ज़्यादा मानती हूँ ना, मैं कहती हूँ अल्लाह पाक ने इसके अंदर शिफा डाली है। उसमें शहद, हल्दी और दालचीनी है। मैं कहती हूँ अल्लाह पाक ने इसमें शिफा डाली है, इस कदर फ़ायदेमंद है कि इस दवाई ने मेरे हज़ारों रुपए जो है बचा लिए। डॉक्टर के पास जाओ, इंजेक्शन अलग तकलीफ़, ड्रिप अगर लगानी हो तो वो भी पता नहीं क्यों चढ़ा देते हैं। कुछ बंदा ठीक है फिर भी ड्रिपें लग रही हैं, और उसके बाद जो है ख़र्चा इतना, दवाइयों के इतने बड़े बड़े डब्बे, मैदा ख़राब, दिमाग ख़राब, उल्टी, पता नहीं क्या क्या मसाइल हो जाते हैं दवाइयों से।
उन सब का उसने मेरी मदद की, उसने मुझे बचाया। तो आप ज़रूर, मैं कहती हूँ आपको इस वीडियो को देखना चाहिए। नज़ले, ज़ुकाम, बलगम, एलर्जी, डस्ट एलर्जी, ये सारे मसाइलों के लिए मेरा ये अपना सीक्रेट नुस्खा है जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया, ये बहुत अच्छा है। तो आप जो है राइजिंग टाइम हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स लिख के फ्लू लिखेंगे, वो सामने आ जाएगी वीडियो। मैं कोशिश करूँगी कि डिस्क्रिप्शन में भी इसे दे दूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। इस मालूमात को अपने तक नहीं बल्कि व्हाट्सएप ग्रुप और फेसबुक में भी लाजमी शेयर कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।